ढंग से पकड़, बहुत तेज बारिश आ रही है। अरे उधर चल, इधर कहाँ जा रही है? उधर चल। अरे मैं गीली हो रही हूँ, थोड़ा सा छाता इधर दे दे। अरे तू मुझे भिगाएगी क्या? ओ उड़ रहे। ओए पीछे देख, कितना डरावना सीन है, पानी भर गया सारा। हाँ यार, आंधी भी बहुत तेज आ रही है। भाई देख, ट्रेन आ गई, ट्रेन। भाई मैं तो भीगी, मैं तो जा रही हूँ, तू बैठा रहे वहीं पे। ओए यार जल्दी से छाता, ओए बहुत तेज हवा आ रही है। बहुत शौक था ना बारिश में नहाने का, नहा ले अब तू बेटा, नहा ले। बेटा तू गई, अब तू बेटे की आ गया, मैं आ गया। ठंड लग जाएगी ना तो पता लग जाएगा।